आज ऐसा फार्म पे क्या हो गया कि चिक्स का पोस्टमार्टम करना पड़ा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है खान एराफ और आप सभी का स्वागत है मेरे फार्म जर्नी डे 10 में। ये देखिए दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है। इसका शरीर पूरा काला पड़ रहा है। इसमें हो गई है गैस की प्रॉब्लम। पर्दे का मैनेजमेंट थोड़ा रात के समय ठंडी रहती है तो चढ़ा दिया था, इसकी वजह से गैस की प्रॉब्लम आ गई है और उसके शरीर में पूरा पानी भर गया है। अभी ये हाँफ रहा है, थोड़ी देर में ये मर जाएगा। पर्दे का मैनेजमेंट सही रखेंगे तो अच्छा रहेगा, बाकी इसमें कोई बीमारी नहीं है। इसी कारण आज हमने स्पेस भी बढ़ा लिया है। स्पेस बढ़ा लेंगे ताकि थोड़ा और अच्छा रहे, गैस ना बने। और आप भी चाहते हो पोल्ट्री फार्म बिजनेस करना तो अपने भाई को फॉलो करना मत भूलना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।